अनगिनत रहस्यों से भरी पड़ी है, जो हमें टाइम टाइम पर चौंकाती रहती है। दोस्तों आपको तो पता ही होगा, मैं गांव की तरफ से बिलोंग करता हूं, तो हमारे गांव में नेगेटिविटी ज्यादा देखने को मिलती है। नेगेटिविटी मतलब भूत प्रेत आत्मा, या किसी को भूत पकड़ लिया या किसी ने आत्मा देख लिया, ये हमारे तरफ बहुत ही आम बात है। तो इसी तरह के कहीं पर एक मंदिर एग्जिस्ट करती है जो भूत प्रेत को लेकर काफी ज्यादा फेमस है। तो जब मैंने इस मंदिर पर डीप में रिसर्च किया तो पता चला कि 10 आर्टिकल में से 5 आर्टिकल तो मेहंदीपुर बालाजी मंदिर का ही है। और सच में दोस्तों, अगर आप भी इस मंदिर की कहानी सुनोगे ना, तो आप भी दंग रह जाओगे कि आखिर कैसे हो सकता है। क्योंकि इस मंदिर का रूल रेगुलेशन, प्रसाद और उसकी कहानियां इतनी डरावनी है कि आप सुनकर दंग रह जाओगे। ये कहानी है एक ऐसी मंदिर की जहाँ साइंस भी अपना घुटना टेक देती है, जहाँ जाने पर आपको हमेशा डर फील होगा। कहानी एक ऐसी मंदिर की जहाँ किसी भी चीज को आप हाथ लगाते हैं या घर पर लेकर जाते हैं तो आपका बचना मुश्किल हो जाता है। कहानी एक ऐसी मंदिर की जहाँ सिर्फ एक ही आवाज गूंजती है और वो होता है भूतों का आवाज। तो दोस्तों, अगर आपको इस रहस्यमय मंदिर के ऊपर फुल वीडियो डिटेल में चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट